अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और Xiaomi एक ऐसी कंपनी है जो कि अलग अलग चीज़ों को एक्सपेरिमेंट करते रहती है, कुछ भी बनाते रहती है। कभी लाइट बनाती है, कभी साउंड सिस्टम बनाती है, कभी गाइस आपके लिए चप्पल जूता भी बनाती है, हर चीज़ बनाती है। तो इस बार हम लोग जो लेकर के आए हैं Xiaomi का प्रोडक्ट, वो है एक इंस्टेंट वाटर हीटर, यानी कि इंस्टेंटली बिल्कुल आसानी से जैसे ही आप स्विच को ऑन करेंगे पानी गर्म होना शुरू हो जाएगा। ये है Xiaomi के सब कंपनी शाओडो की तरफ से इंस्टेंट वाटर हीटर, जो कि पूरा का पूरा वाइट बॉक्स में आता है। सबसे पहले आपको इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल जाता है, उसके बाद आपको ये वाटर हीटर मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा हेवी, काफ़ी ज़्यादा भारी है और दिखने में काफ़ी ज़्यादा सॉलिड होता है। उसके बाद गाइस अंदर देखेंगे तो आपको कुछ यहाँ पे मिल जाएंगे एक्सेसरीज, जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अपने नल में इसे फिट करने के लिए, टैप में आसानी से लगाने के लिए। एंड फाइनली गाइस आपको इसका अडेप्टर भी मिल जाता है, जो कि इसके हीटर के लिए इसेंशियल अडेप्टर दिया गया है, जो कि काफ़ी काम का है। यानी कि अगर आपको सेफ्टी फीचर्स देखना है तो आपको ये अडेप्टर इस्तेमाल करना ही होगा। अगर आप ये अडेप्टर देखेंगे तो इसका जो प्लग है वो एक टाइप आई प्लग है, जो कि इंडिया में इस्तेमाल नहीं होता है, तो आपको इसके लिए एक्सटेंशन बोर्ड या एक्सटेंशन जो है सर्किट खरीदना पड़ेगा। और अगर आप इसे ओपन करेंगे तो अंदर में आपको जो है 3 पिन्स मिल जाते हैं, जिसमें आपको वायरिंग करना है। तो वायरिंग कैसे करना है वो भी मैं आपको समझा दूंगा। तो यहाँ पे जो आप ब्लैक कलर का देख रहे हैं, यह एक डिस्प्ले है जहाँ पे आपका टेम्परेचर शो करेगा। नीचे के साइड में आपको 2 टैप मिल जाते हैं, रेड कलर यानी कि हॉट, ब्लू कलर यानी कि आपको जो है कोल्ड वाटर मिल जाएगा। इससे कोल्ड यानी कि जो आपका नॉर्मल टैप वाटर मिलता है, और इससे गर्म पानी मिल जाएगा। राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा का पूरा स्विच है, यानी कि इससे आप नीचे की ओर रोटेट करके ठंडा पानी ले सकते हैं या ऊपर की ओर रोटेट करके गर्म पानी ले सकते हैं। और इससे आपका स्पीड भी होता है, यानी कि अगर आप सबसे ऊपर जाएंगे तो सबसे ज़्यादा स्पीड से पानी गिरेगा। ऊपर के साइड में देख रहे हैं यहाँ पे प्लास्टिक का कवर दिया गया है, तो ये सेफ्टी के लिए दिया गया। अगर आप इसे निकालेंगे ऐसे तो इसके बाद आप इसमें अपने नल को जो है, जो आपका टैप है, उसे आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो पानी इसी के थ्रू अंदर जाएगा और उसके बाद इधर से बाहर आएगा, यहाँ से ठंडा, यहाँ से गर्म। लेफ्ट साइड में आपको कुछ सर्टिफिकेशंस वगैरह मिल जाते हैं और इधर में वायर जो है मिल जाता है। और इसमें आपको 3 वायर दिया गया है, जो कि पहले मुझे इंस्ट्रक्शन मैनुअल देखना होगा कि कौन सा इसमें हॉट वायर है, कौन सा कोल्ड वायर है और कौन सा न्यूट्रल है। अब आप देखेंगे कि कुछ टूल्स जो है यहाँ पे रखे हुए हैं, यहाँ पे इतने सारे टूल्स रखे हुए, तो ये क्या है? तो जो भी नल का साइज़ होगा आपका उसके हिसाब से। तो यहाँ पे जो भी आप 5-6 चीज़ें देख रहे हैं, ये अलग अलग नल के साइज़ के लिए, यानी कि अगर आपका नल का मुंह इतना ज़्यादा बड़ा है तो उसके लिए है, अगर आपका नल का मुंह इतना ज़्यादा बड़ा है तो उसके लिए है, या फिर अगर आपका नल का मुंह बहुत छोटा है तो ये उसके लिए है। तो इस तरह की चीज़ें मिल जाती है। यहाँ पे अलग अलग साइज़ के वॉशर भी मिल जाते हैं, ताकि पानी जो है वो लीक ना हो। ये क्या है गाइस? तो ये है मेन काम आपका, यानी कि जो नल जाएगा तो नल में इसे आपको पीछे लगाना होगा। मैं बता देता हूँ आपको, कुछ इस तरह से आएगा। तो जैसे कि ये आपका नल में लगेगा, मान लीजिए ये साइज़ है आपके नल का, तो ये आप नल में कुछ इस तरह से इसे कस देंगे, इसे जो है कुछ स्क्रू कर देंगे, तो नल का मुंह कुछ इस तरह से रहेगा। अब ये जो मशीन है इसके ऊपर चला जाएगा, लेकिन इसके ऊपर जाएगा तो इसे पकड़ेगा कैसे? तो इसी को पकड़ने के लिए गाइस हमें इसके ऊपर, यानी कि नल में कुछ इस तरह से इसे लगाना होगा। और जब नल में ये रहेगा और इसको आप जो है कुछ इस तरह से नल में लगा देंगे, तो फिर आप इसे जो है यहाँ पर रख करके कुछ इस तरह से इसे स्क्रूइट कर देंगे, जिसके बाद से आपका जो है यहाँ पे नल काफ़ी अच्छे से फिट हो जाएगा, कुछ ऐसे। और ये जो मिलता है आपको वॉशर को, जो ये नल का साइज़ दिया गया है इसे टाइट करने के लिए, क्योंकि इसके पीछे में ऐसा दिया गया है, तो आप इसे ऐसे लगा करके जो है इसे भी टाइट ऐसे कर सकते हैं। तो उसके लिए ये जो है दिया गया है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा पाइप का ये मिलता है कटआउट, तो अगर पानी लीक वगैरह हो रहा है तो इसमें आप जो है पाइप लगा करके उसे भी ठीक कर सकते हैं। सो चलिए इसमें हम लोग कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसे हम लोग ओपन करते हैं। ओके, काफ़ी ज़्यादा हार्ड है यार। ओके, नया नया है ना तो हार्ड तो रहेगा ही। ब्राउन कहें या रेड कहें, हॉट वायर, लाइव वायर जो भी है, तो इसे हम लोग यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ओके, एंड इसे टाइटली फिट कर देंगे। टूटना मत मेरे भाई। गाइस हमने कनेक्ट कर लिया, आप देख सकते हैं ब्राउन वायर फर्स्ट में, और बीच में आपको यहाँ पे येलो या ग्रीन वायर, और यहाँ पे ब्लू वायर। तो इसका कैप किधर गया है? मैं ज़रा कैप लगा दूँ। ओके, तो ये जो कैप है कुछ इस तरह से ऊपर से हम लोग इसमें लगा देंगे। ओके, तो गाइस अब हमने इसे काफ़ी अच्छे से स्क्रू कर दिया है, जो कि आप देख सकते हैं। तो वायर लग चुका है, स्क्रू हो चुका है, और फाइनली बस हमें क्या करना है, तो इन सब चीज़ों को इसके ज़रिए सेटअप करना है अपने नल में, और अपने टैप में सेटअप करने के बाद हम बिल्कुल रेडी हो जाएंगे इसका इस्तेमाल करने के लिए एज आ वाटर गीज़र या वाटर हीटर। सो गाइस इन अलग अलग साइज़ में से मेरे जो बाथरूम में लगेगा वो ये वाला साइज़ है, और मेरा जो किचन में लगेगा वो
ये वाला साइज़ है। लेकिन गाइस किचन में कुछ प्रॉब्लम ऐसा हुआ कि मेरा किचन का नल ख़राब है, जो कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये रहा गाइस किचन का मेरा नल। तो मैं पहले किचन में लगाने का सोच रहा था, बट इसकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और ये खुल नहीं रहा है मुझसे फ़िलहाल। तो मैं फ्यूचर में इसमें तो सेट करवा लूँगा, लेकिन अभी के लिए गाइस टेस्टिंग के लिए मैं अपने बाथरूम में लगा करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग इस साइज़ को अपने बाथरूम के नल में लगा देंगे और इसके अंदर एक वॉशर जो है फिट कर देंगे। सो ये वाली जो वॉशर है वो बहुत ही अच्छे से इसमें फिट हो जाती है कुछ इस तरह से, और इसे जो है हम लोग नल में अब लगा देंगे। अब मैं आपको बता दूं कि कुछ नल में यहाँ पे ऐसा कैप होता है, तो आपको इस कैप को खोलेंगे तब जा करके लगाने वाला जो है यहाँ पे स्क्रू मिलेगा। ये देख सकते हैं इस नल में जो है, जो कि मेरा वॉश बेसिन है, इसमें कैप दिया गया है। ये भी जाम है गाइस, इसे भी मैं नहीं खोल सकता। मैंने किचन का बाथरूम का ओपन किया हुआ है। तो ये रहा गाइस मेरे बाथरूम का नल, और इसमें हम लोग यहाँ पर जो है आसानी से लगा सकते हैं। ये इस तरह से लग जाएगा। लेकिन गाइज इसको लगाने से पहले हमें वो गोल वाला चक्री इसमें लगाना था। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने जो है नल में लगा दिया है, और बाथरूम में शायद आवाज़ आपको क्लियर ना आए, बट नल में हमने काफ़ी अच्छे से लगा दिया, और यहाँ पे जो कैप है वो भी लगा दिया है। तो अब हम लोग इस मशीन का जो कैप है वो ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे, और इसे जो है अलाइन करके उसमें लगाएंगे। तो कैसे लगाना है, तो ओके, ये जो है कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पे रखेंगे। ये बीच में आ जाएगा इसका कुछ ऐसे, और फिर इसे जो है हम लोग अच्छे से अलाइन करके गाइस, अगर एक बार हो जाए पकड़ ले, तो फिर हम लोग इसे जो है ऐसे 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 तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हमने इस मशीन को अलाइन करके लगा लिया है अच्छे से, और ये यहाँ पे टाइटली हमने जो है फिट कर लिया है। अब अगर हम लोग इसे ओपन करेंगे तो ये गाइस देख सकते हैं कि चालू अभी करने को नहीं होगा, क्योंकि यहाँ से जो है जब तक आप ऑन नहीं करेंगे मशीन को नहीं होगा। तो इसे अब हमें लगाना पड़ेगा उसमें, इस चीज़ को हमें अपने प्लग में लगाना पड़ेगा, क्योंकि गाइस इसका जो वायर है वो हल्का सा शॉर्ट पड़ गया, क्योंकि मेरा स्विच बोर्ड काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक्सटेंशन बोर्ड लगाया है, जो कि मैं बाद में निकाल लूँगा। ऐसा एक्सटेंशन बोर्ड बाथरूम में सेफ़ नहीं है, तो आप लोग ऐसा ना करें। तो यहाँ पे हमने भी फिलहाल टेम्प्रोरी चेक करने के लिए लगाया, जिसमें मैं लाइट दे चुका हूँ, और यहाँ ऑन कर चुका हूँ। एंड यहाँ पे अभी कुछ भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है, लेकिन जैसे ही हम लोग नल को ऑन करेंगे पानी गिरना शुरू नीचे से, और अब हम लोग इसे हीटिंग मोड में डालेंगे। तो यहाँ पे हमारा हीटर है, इसे हम लोग घुमाएंगे। यू कैन सी 24 डिग्री सी, 25 डिग्री सी, और यहाँ पे आप टेम्परेचर देख सकते हैं। इसे हम जितना कम करेंगे टेम्परेचर उतना ज़्यादा बढ़ते जाएगा, और ये धीरे धीरे जो है हीट होते जाएगा। ये ऑलरेडी 27 डिग्री सी पे हीटेड है, 28 डिग्री सी, 29, 30, और ये काफ़ी ज़्यादा जो है गर्म पानी अभी आ रहा है 32 डिग्री सी। अब इतना गर्म है कि ये पानी जो है उतना छूने लायक नहीं है, और अगर हम इसका गर्मी कम करना चाहते हैं तो इसके स्पीड को बढ़ा देंगे। मान लीजिए हम लोग स्पीड को फुल कर दें, तो टेम्परेचर ऑटोमेटिक जो है कम हो जाएगा 37 से 36, 34, एंड जैसे ही हम लोग इसके स्पीड को कम करेंगे टेम्परेचर जो है बढ़ने लगेगा। सो ये हमारा स्पीड कम हो गया, और जो टेम्परेचर है वो अब फिर से वापस, यानी कि 50 डिग्री सी तक ये जो है टेम्परेचर जा सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा गर्म है। और ये इंस्टेंट वाटर हीट कर रहा है, यानी कि अभी के अभी जो है ये पानी को गर्म कर रहा है। ओके, बहुत ज़्यादा गर्म है ये पानी। इसमें अगर इसे मग में डालूं, शायद आप कैमरे में देख पाए कि धुआं भी बाहर आ रहा है पानी से। 41 डिग्री सी। हालांकि इसमें कोई ऑन ऑफ करने का बटन नहीं है, यानी कि अगर आपको बंद करना है तो यहाँ से आप बंद नहीं कर सकते, यहाँ से आप ठंडा पानी गिरा सकते हैं। तो ये मैंने नीचे कर दिया, ये ठंडा पानी जो है गिर रहा है, और ये ठंडा पानी उस रफ्तार से गिरेगा जितना रफ्तार से आप अपना नल को जो है खोलेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको पानी को गिराना बंद करना है तो इसमें कोई भी बटन नहीं है। आपको पानी को गिराना बंद करना होगा तो उसके लिए आपको यहाँ से नल जो है वो बंद करना होगा, वरना ऐसे में आपको जो है पूरा का पूरा गर्म या ठंडा पानी आपको मिलेगा। यहाँ से हम लोग इसे बंद कर देंगे, तो यहाँ से बंद करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो है डिस्प्ले हट जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है गाइस। हमने इसे ऑन किया, डिस्प्ले आ गया कि कितना गर्म हो रहा है। हमने इसे ऑफ किया और उसके बाद जो है डिस्प्ले हट गया। ये है।
और अगर आपको गीज़र बंद करना है तो गीज़र का बंद करने का स्विच ऑलरेडी दिया गया है, जो कि आप अपने वैसे स्विच से भी कर सकते हैं, लेकिन ये जो आप देखेंगे इसमें आपको गीज़र बंद करने का जो है स्विच दिया गया है। तो यहाँ पे एक छोटा सा बटन मिलता है रेड कलर का, जो कि आप चूज़ कर सकते हैं ऐसे, और ये बंद हो जाएगा। हालांकि ये ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है, ऊपर से आप अपना स्विच जो है बंद कर सकते हैं। और फिर दोबारा से ऑन करने के लिए हम लोग जो है इस बटन को टैप कर सकते हैं और ये ऑन हो जाएगा। सो ये था। अब गाइस मैं आपको बता दूं कि ये क्यों दिया गया है। तो कुछ नल ऐसे होते हैं जिसमें स्क्रू करने का सिस्टम नहीं होता है, तो आप क्या कर सकते हैं कि उस नल में इसको कुछ इस तरह से लगा सकते हैं और उसके बाद इसे जो है टाइटली बंद कर सकते हैं। तो इसे टाइटली बंद करने के लिए ये दिया गया है गाइस। तो इसको आप नीचे से सिलेंडर के पाइप की तरह कुछ ऐसे लगाएंगे और चाबी से जो है इसे टाइटली जैसे ही आप पैक कर देंगे तो ये जो है आपके नल के मुँह को पकड़ लेगा, जिससे पानी बाहर की तरफ नहीं जाएगा और नीचे से गिरेगा। तो कुछ इस तरह से आप उस नल में भी लगा सकते हैं जिस नल में स्क्रू का सिस्टम नहीं दिया गया। फिर नीचे में आप इनके जो है इन एडेप्टर्स को लगा करके आप इसे भी एक पोर्टेबल नल जो है बना सकते हैं। सो गाइज मैं आपको बता दूं कि इसका बेस्ट यूज केस है किचन में, यानी कि ठंडी के दिनों में बर्तन को धोने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो अगर आपके घर में आपके फैमिली है जो कि बर्तन को लगातार धोते हैं, या फिर कोई भी है जिनको परेशानी होती है, हाथ ठंडा हो जाता है, तो उसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है बन जाता है। ये बिल्कुल ही वाटर प्रूफ है, यानी कि मशीन के अंदर पानी जाने से भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। हालांकि पानी वाला मशीन है तो वाटर प्रूफ होना ही है, और ये बिल्कुल सेफ है गाइज, इससे कोई भी इशू आपको जो है नहीं आएगी। तो मुझे तो ये गैजेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। अगर इसकी प्राइसिंग की बात कर ले तो ये आपको 2500 रुपए के अंदर में मिल जाता है। 2000 रुपए में आपको ये मिल जाएगा। कूपन कोड दे दूंगा जिससे आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा, और अगर आपको ये बाई करना है तो बाई कर सकते हैं। हालांकि मैं जानता हूँ कि अभी जो है ठंडा का मौसम खत्म हो रहा है, ये मुझे पता है, बट क्या करें गाइज, इसे मैंने 2 महीने पहले मंगाया था, जब ठंडा शुरू हुआ था तभी मंगाया था, बट कस्टम्स के चक्कर में थोड़ा सा टाइम लग गया। बट ओवरऑल ये गैजेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है गाइज इंस्टेंट वाटर हीटिंग के लिए।